मयूरभंज जिला रासगोविंदपुर रेंज खुरुंटिया गाँवर चाष जमी उद्धार होता हाथीछुआर मृत्यु होईछि। सूचना अनुसार रासगोविंदपुर रेंजर विभिन्न अंचल घूरी बुलुवा 20 टिकिया झाड़खंडी हाथीपल दलरू एही छुआ हाथी को आड़े देथिले। परे हाथीछुआ एका होई घूरी बुलुथिला। एही समय रे आवश्यक खाद्य अभावरू दुर्बल होई धीरे धीरे अस्वस्थ होई पड़िथिला। ए संपर्क में खुरुंटिया ग्रामवासी गत 15 तारिख में वन विभाग को अवगत कराइबा सहित उद्धार पाई अनुरोध करथिले। हेले दीर्घ 9 दिन पर अर्थात 23 तारिख में वन विभाग हाथीटी खुरुंटिया गाँ निकट चाष जमी उद्धार करी रासगोविंदपुर रेंज बलदिया नर्सरी रे चिकित्सा आरंभ करथिला। हेले सेतेबेलकु विलंब होई सारिथिला। चिकित्साधीन अवस्था हाथीछुआर सोमवार दिन मृत्यु होइथवा जणापड़िछि। मृत हाथीछुआर आनुमानिक बयस 1 वर्ष हेबो बोली जणापड़िछि। अन्य पक्षरे हाथीछुआर मृत्युर कारण जणापड़ी नथिबा बेले हर्पिस रोगरे तार मृत्यु घटिथिबा संदेह करा जाउछि। तेबे शव व्यवच्छेद परे मृत्युर कारण जणापड़ियो बोली वन विभाग कहिछि। बर्तमान आम तो रेस्क्यू कर आणलु से जो अवस्था एक्चुअली बहुत क्रिटिकल कंडीशन से डॉक्टर जहाँ नहीं ट्रिटमेंट कलापर से चलाबुला कला और चलाबुला कला बेटर ट्रिटमेंट आम आमर बलदिया नर्सरी को नहीं आनी ये डॉक्टर 2-3 दिन ऑब्जर्वेशन रखला फर्दर स्टेप नहीं था कि आज तो आम जस्ट एबे डॉक्टर डिक्लेयर कले हाथीटा ना मृत हो जाए। तो जो आपण विभाग तरफ रेस्क्यू करागला ये रेस्क्यू करवाटा विलंब हो जाए भावुंट कि ना हाथी तो चलाबुला करूला तेणु जेपर्यंत से पाक जावाई संभव नुहे से पर्यंत आम किसी करें तेणु हाथी जिते अबस हो गला जिते से चलाबुला मोबाइल जो पाक जाई होनी जो मोबाइल हो गला से पाक जा संभव माँ ठू छाड़ी माँ छाड़ीदवा और तार देह खराब हवा नहीं आपण मैंने सूचना पाइले नहीं जब हाथी छाड़ा से एका एका बुलूला खबर पाइलु एवं तापर स्पेशल नजर दिखाई कही स्टाफ मान से पूरा विजिलेंस रे और कौटी के किसी हुए सांगे सांगे इंटिमेट करेंगे। विभाग तरफ जो स्पेशल नजर रखा गला बोली हाथीटा आज अवहेलार शिकार ही मरीगला कि ना अवहेलार शिकार किसी है आमर पिला सब ट्रैक रखी सब आखि दृष्टि रखी आज जिते सांगे सांगे खबर माने अवश्य ही गला चलाबला कर पारानी इमिडिएट खबर देले इमिडिएट आम स्टाफ आमर लोकल VS प्लस आमर STR स्टाफ जो डॉक्टर पीयूष सोरेन नहीं आसी सांगे सांगे ट्रिटमेंट करूँ ट्रिटमेंट कलापर से चलाबुला कला कि समय पुणी सेपटे वन विभाग दायित्वहीनता एवं निष्क्रियता पाई छुआ हाथीर मृत्यु होइथिबा अभियोग हेउछि। अंचलवासी खबर देवा परे जदि वन विभाग तत्परता देखाई आवश्यक खाद्य व्यवस्था करथिले हुएत जीवन बंची जाइथांता बोली मत प्रकाश पाउछि। सेपटे असमय हाथीछुआर मृत्यु पाई विभागर खामखियाली मनोभाव को दायी करी संपृक्त अधिकारी विरोध में विभागीय कार्यानुष्ठान पाई दाबी हेउछि। विभागर कोनोसी आखि दृश्या कौन टोटाली वन विभाग से जगह पहुँचुनी हाथी मानक सरकार एत प्रकार व्यवस्था थिले मध्य आ वन विभाग तार जत्न नौनी हाथीटा जेतु जना पड़ी पूरा असुस्थ हो खाया पीया व्यवस्था तार सालाइन फालाइन फलमूल कौन देले हाथीटा टे सुस्थ हाँ कि वन विभाग तार टोटाली दृष्टि दौनी। आज्ञा जड़े जगुआली अच्छी दायित्व बुझाबुझी कराया खाद्य किसी दिहनी हाथी की। मयूरभंज जिलार विभिन्न अंचल वर्ष तमाम हाथीपलर उपस्थिति रहुछि हेले जिलार उन्नत तथा अत्याधुनिक स्वास्थ्य परीक्षा व्यवस्थार अभाव रहिछि। एथिजोगु हाथी समेत बहु वन्यप्राणी मृत्युमुखरे पड़ुछन्ति बोली मत देइछन्ते पूर्वतन अवैतनिक वन्यप्राणी संरक्षक। होउचे एटा तो नोए मो जानिबारे एई रकम छुआ एटा मिसा 5टा कि 6टा हला जोटा कि व्यवस्था अव्यवस्था आगु 4टी छुआ को भुवनेश्वर ये नवा रास्तार मरी जाइए दाबी कौन एटी डायग्नोस सेंटर हवा निहाती दरकार बारिपदा हेडक्वार्टर रे हेले भी से चारिआडे कवर कर पहुँचापी 2-3 घंटा मात्र लगे ठाकुर मुंडार आसू कि जोठू आसू तेणु एटी रोग जानापी रक्त नमूना परीक्षा पाई तार सेंटर निहाती दरकार निहाती दरकार। धन्यवाद। हाथी संरक्षण पाई सरकार व्यापक पदक्षेप नहीं कोटी कोटी टंका खर्च करुछंती हेले एही भली प्रशासनिक दायित्वहीनता तथा सरकार देउथबा अर्थ सठिक भाव में विनियोग हेउनथिबा जोगु हाथीଙ୍କ समेत वन्यप्राणी संख्या दिनकु दिन ह्रास पाउथबा देखिबाकु मिलुछि।
सब्सक्राइब करंतु संकेत टीवी यूट्यूब चैनल को एवं बेल आइकन को दबांतु ताजा न्यूज़ सबुठारु आगे देखिबा पाई।